बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौसम की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ हम हाजिर खिदमत हैं। 9 तारीख से लेकर 11 फरवरी के दौरान एक कमज़ोर मगरबी हवाओं का सिलसिला मुल्क के शुमाली इलाकों में दाखिल होने का इम्कान, जिसकी वजह से शुमाल मशरकी बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, पोठोहार रीजन, शुमाली पंजाब और वस्ती पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बादल और कहीं कहीं पर बारिश मुतवक्के। तफसीलात के मुताबिक कोयटा, ज़ोब, ज़ियारत, किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्ला, सिब्बी, डेरा बुगटी और उसके मुल्का इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी मुतवक्के। बन्नू, करक, शुमाली वज़ीरिस्तान, पारा चनार, करक, मर्दान, मालाकन, हज़ारा, दीर, चित्राल, दरोश, मानसेरा, बाबूसर, टॉप, स्वाबी, चारसद्दा, कागान, नारान, एबटाबाद, सवात, मालम जब्बा और उसके मुलिका इलाकों में भी बारिश, जबकि पहाड़ों पर बर्फबारी मुतवक्के। गिलगित, इस्तोर, हुंजा, स्कर्दू, द्यामर और उसके मुलिका जो गिलगित बल्तिस्तान के इलाके हैं, इन इलाकों में भी मतला अबर आलूद रहने और कहीं कहीं पर बारिश, जबकि पहाड़ों पर बर्फबारी मुतवक्के। वादी नीलम, मुजफ्फराबाद, पिंडी बिटिया समेत कश्मीर के भी मुख्तलिफ इलाकों में इस दौरान मतला अबर आलूद रहने और बाद मकामात पर हल्की से दरमियानी बारिश, जबकि पहाड़ों पर बर्फबारी मुतवक्के। मरी, गलियात, मारगला हिल, इस्लामाबाद, गुजरावाला, गुजरात, लाहौर, नारोवाल, हाफिजाबाद, खित्ता पोठोहार के अजला जिसमें अटक, चकवाल, कलर कहार, मियाँ वाली, कलर सईदा और उसके मुल्का इलाकों में भी बारिशें मुतवक्के, जबकि वस्ती पंजाब के भी अक्सर इलाकों में इस दौरान बादल छाए रहने और कहीं कहीं पर बूंदाबांदी हल्की बारिश मुतवक्के, जबकि जनूबी पंजाब के अक्सर इलाकों में इस दौरान मौसम खुश्क और सर्द रहने का इम्कान। अलबत्ता हल्के से दरमियाने बादल दाखिल हों तो कोई सरप्राइज़ की बात नहीं, जबकि इस दौरान वस्ती और जनूबी बलूचिस्तान का मौसम सर्द और खुश्क रहने का इम्कान और सिंध के भी मुख्तलिफ इलाकों में इस दौरान मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। अलबत्ता 7 और 8 तारीख को सिंध के मुख्तलिफ बालाई और बालाई मगरबी इलाकों में हल्के से दरमियाने तो चंद एक मकामात पर गहरे बादलों की वजह से हल्की फुहार मुतवक्के। शुक्रिया।